ये क्या हो रहा है? डायनासोर है गाइस। ओ भाई गाइस डायनासोर लिटरली। वो नहीं सही में। सो गाइस वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सब एकदम मस्त मज़ेदार और आप ठीक होंगे। तो आज अपने ब्लॉग की शुरुआत हम लोग रात के 10 बजे से कर रहे हैं, मतलब पौने 10 बजे से। और अभी मेरे को अक्सर लेने आ रहा है, मतलब हम शाम को तो निकले ही नहीं थे, अभी निकल रहे हैं। अभी मेरे को अपना मामा नंबर 1 लेने आ रहा है, तो हम लोग अभी जा रहे हैं। और यहाँ पे देखो गली में बच्चे खेल रहे हैं। कुशल हाय। नाराज है क्या ये? बोल नहीं रहा। हाय। और कुछ बोल। कुछ नहीं। इसको बुला। बुला रहे इधर आ। इधर आ। हाय। हाय। क्या नाम है तेरा? खेत खेलने नहीं है अभी? खेलने। तो खेलो ना। क्रिकेट खेलने। क्रिकेट खेलोगे? इसके घर पे। हाँ तो जाओ खेलो। ठीक है जा रही है। ठीक है, तो अभी देखो अक्षर आ गया मेरे को लेने और मैं जा रहा हूँ अभी। तो गाइस अभी हम लोग निकले हैं बाहर। अरे मामा नंबर 1 लेने आए। हाय जय श्री राम। जय श्री राम बोलो गाइस। अभी आनंद को लेने जा रहे हैं हम लोग, और फिर एक आधा राउंड मार के वापस घर पे चले जाएंगे, क्योंकि पता नहीं इसको कुछ पढ़ना है, क्या पढ़ना है वो अभी बताएगा। देखो गाइस अभी आया वो अपना मामा अभी आया और कह रहा है कि बम साइड खड़ा था। हम लोग यहाँ पे आके गए, कोई दिखा नहीं भाई। हम लोग यहाँ पे आके गए, तू था ही नहीं इधर भाई। तुम लोग ऐसे गए, वो मैं वहाँ से आया। हाँ तो बोल सकता था ना तू इधर आया था। 10 मिनट 15 मिनट कर रहा है कब से। क्या मस्ती। अभी अक्षर को पढ़ना है, पता है तेरे को? रोज नहीं पढ़ना है, आज पढ़ना है उसको, इसलिए मेरे को ना कह रहा था कि मैं नहीं आ रहा हूँ। अच्छा भाई क्या पढ़ना है? कुछ नहीं। बायोलॉजी बायोलॉजी पढ़ना है गाइस। अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा घूमने। तारे जेठ है। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं चलने सेवा सदन पे। भाई एक बंदा मेरे को बोल रहा था कि तुम वाइल्ड लाइफ जगह पे जाओ, मतलब एक अपना रेगुलर व्यूअर है, शाउट आउट टू नैलेश वाइल्ड परमार। लाइफ भाई। वो बोलता है कि वाइल्ड लाइफ जगह पे जाओ और वहाँ पे कुछ ऐसा हो कि इधर आ, एक काम कर इधर आ जा। हाँ वहाँ पे कुछ ऐसा हो कि कोई जानवर वगैरह, हाँ शेर वगैरह ऐसी कोई जगह हो। आगे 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 आगे। लेकिन अभी तो अभी कुछ नया ट्रेंड क्या चल रहा है? चैलेंज करना है, 24 आवर ये करना है, 24 आवर वो करना है। अच्छा व्लॉग में? हाँ भाई वही। तो अपने क्या करे कल से चले सोने का 24 आवर। नहीं नहीं ऐसा एक नहीं। बेड पे से नीचे नहीं उतरने का। हाँ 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 भाई कार में रहने का, ऐसा ऐसा चैलेंज होता है। हम लोग गाइस संडे को करते 24 आवर कार के अंदर। करना है ऐसा, हाँ भाई पर करेंगे कि कार में? 24 आवर कार के अंदर ही रहना। अक्सर खाना पीना अक्सर तू मत कुछ आना भी, कार में। सब कुछ। अक्सर तू मत आना कार में। सब कुछ भाई, सब कुछ मूतने सोना- का भी कार में। हाँ भाई सब कुछ कार में। बोट- और मिस्टर इंडिया करके वीडियो देखना। बोतल लेके बैठ हाँ जा। वही करते वो लोग। कौन करता है गाइस ऐसा? हम लोग भी ऐसा करेंगे। नहीं नहीं भाई मेरे को नहीं आना। मजा आएगा गाइस। चलो भाई हम लोग लाते हैं पहले मस्टैंग फिर उसमें बैठ के नहीं। फॉर्च्यूनर अभी जो गाड़ी होगी उसमें बैठ जाएंगे। क्या उसमें 24 आवर्स चैलेंज ऐसा देखते गाइस। अधूरा रहेगा यार। सर्वोत्तम ले जाएगा। कौन सवेरा कौन ले जाएगा? हाँ भाई तू सवेरा ले जाने वाला था, वो चैलेंज पहले खत्म कर लेता है। शाम को घूमने सवेरा तेरी अल्टो में, चलेंगे ठीक और गानों में अल्टो में गाना बजेगा काश तू होती साथ। भाई यार थैंक्स गाइस। मेरा अनरिलीज ट्रैक कैसा है, मैं आनंद आपको बताएगा कि मेरा अनरिलीज ट्रैक कैसा है। आनंद भाई बहुत ही गजब है। आज ही उसने फिर से मंगवाया। हाँ मैंने तो गाइस मैं सुन रहा हूँ लूप पे सुन रहे गाइस। देखो अपने दोस्त लूप पे सुने, उससे सुनोगे ना हाँ। मजा आ जाएगा। अपने दोस्ती लूप पे सुने, उससे बड़ी बात क्या हो सकती है। मेरे को बहुत अच्छा लगता है। अक्सर तेरे को कैसा लगा भाई? सुना ही ओ भाई सुना ही नहीं, लेकिन बोल तो सकता था सुना। भाई ये झूठ बोल रहा है, पता है उस दिन साथ में तो गाड़ी पे बजाया हमने, कितनी बार साथ में बजाया। कल आर्यन को भी सुना है, हम लोग इसकी रोज बेइज्जती करते हैं ना गाइस। इसलिए आज अपनी बेइज्जती करने जा रहा है। इसलिए झूठ बोल रहा है। कोई नहीं भाई, तुझे अब नहीं सुनाऊंगा मैं, इसलिए तेरे को मैं भेजता नहीं हूँ। हाँ साला सुनता ही नहीं है भाई अपने गाने, फिर खाली स्टोरी रख देता है ना, लाइक कमेंट्स यार ऐसी। तो गाइस अभी हम लोग फुल रैकेट खेलने जाएंगे। नहीं भाई प्रिंस से मेरा वो हो गया है, झगड़ा हो गया है। कोई नहीं भाई चल। नहीं भाई तुम और अक्षर खेलो, मैं व्लॉग बनाऊंगा। नहीं भाई चल। नहीं मैं बहुत इगोइस्टिक बंदा हूँ भाई। नहीं भाई
भाई कुछ बोलेगा तो उसको दे देंगे। क्या दे देंगे? गुस्सा घुसा ले आजा पवन भी लगी रमा समा घुसा घुसा देंगे। ये पवन नहीं प्रिंस तो बात कर रहा है किसी से। देखी मां से देखी खोल कहीं कर रहा करण खोल देखी फुल विमान आयल क्यों आवाज आ रहा? फुल ये क्या हो रहा है? ओ भाई गाइस डायनासोर लिटरली वो नहीं सही में। भाई ऐसी ऐसी आवाज किसकी होती वेल की? हाँ ब्लू वेल की ब्लू होती है ना भाई, देखते हैं वहाँ जाके, चल ना। विसल भाई भाई यहाँ पे कहाँ पे चला गया? भाई से आवाज आई, कोई आवाज आई, हम देखने जा रहे हैं कैसी आवाज है पता है अभी। डायनासोर जैसी भाई। हाँ वो जो डायनासोर की वो हाथी की जैसी भाई, सही में गाइस भयंकर आवाज आई। एलियन तो नहीं आ गए क्या यहाँ पे? आपने डायनासोर की कोई भी मूवी लूनावाड़ा में एलियन? ओ भाई सही में कुछ होगा तो हम लोग लेके जाएंगे जादू को। नहीं भाई वहाँ पे कुछ है, उसकी आवाज आ रही है। नहीं भाई अभी भी आवाज आ रही है, सुनो हवा की आवाज। हाँ बंद हो गई। गाइस आपको आ रही है आवाज? भाई किसकी आवाज थी? गाइस जैसे भाई कोई मशीन की आवाज होगी। मेरे को बहुत अच्छा लगता है गाइस ऐसी आवाज सुनना। भाई कोई मशीन, ब्लू वेल की आवाज सुनना बहुत अच्छा लगता भाई कोई मशीन की हो सकती है ना? है। नहीं भाई डायनासोर की पक्का। डायनासोर यहाँ पे कहाँ आएंगे? डायनासोर इन लूनावाड़ा डायनासोर या एलियन हो सकता है। ऐसे ऐसे प्रश्न आते गाइस अभी आपको आवाज़ आई हो तो कमेंट में बताओ। हम लोग तो देखने आए हैं लेकिन यहाँ पे अभी आवाज़ नहीं आ रही है। गाइस ये लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं। हाय ब्रो। ओ भाई कैसा है? जय श्री राम। जय श्री राम भाइयों। क्या चल रहा है? कल मेरा भाई आया था ना यहाँ पे। कौन? आपने नहीं बनाया वीडियो यार? वो हाँ वो MC स्टैंड। हाँ कौन है वो? कौन है भाई वो MC स्टैंड? भाई है। तेरा भाई है? उसके भाई का भी मैसेज आया था, सक्के भाई का भी। मैसेज डिलीट करो ऐसा बोल रहा है? नहीं मेरा भाई है, मैंने बोला मिला ना फिर तो लेके आना है यहाँ पे। यहाँ पे आएगा आप थोड़ी देर में। हाँ तो मिलो फिर मिलाते हैं। हाय ब्रो, देखा अपना व्लॉग फिर? जय श्री राम। देखा व्लॉग? ठीक है ब्रो, देखते रहना, चैनल सब्सक्राइब कर देना ठीक है, और जय श्री राम बोलते रहना ठीक है, सबको बोलना ठीक है। गाइस देखो आजकल के बच्चे भी जय श्री राम बोलने लग चुके हैं भाई। इसने भी मेरे को जय श्री राम बोला, बहुत अच्छी बात है। सब लोग सीखेंगे, अपने व्लॉग देख के भी सीखेंगे और वैसे भी सीखेंगे। सब लोग बोलते रहना जय श्री राम ठीक है। और ये अक्सर को खेलने नहीं आ रहा है फिर भी खेल रहा है। हाँ भाई सबको पता है। क्या बोला? मेरे को नहीं आता ऐसा भाई। क्रिकेट हो या फुटबॉल हो या बैडमिंटन हो, हाँ ऑलराउंडर। देखो छोटू को पता है। गाइस खेल रहे हैं दोनों। और ये कोई बच्चा आ रहा है। और इधर आ भाई, इधर आ भाई। ये तो डॉग लेके आया है भाई, इधर आ। क्या नाम है इसका? क्रेजी। क्रेजी से जय श्री राम। और जय श्री राम बोलना क्या भाई? तो रहने दे भाई। कितना हेल्दी है भाई। मैं दूर रहूँगा इससे, शायद कुछ आ जाए तो, यहाँ पे आ जाए तो सीन हो सकता है भाई। उसके पैर ऊपर ले ले। हाँ वेल डन भाई क्रेजी। जय श्री राम। वो पाछड़ जो પેલો પગ પાછળનો પગ है ना, પણ એવું ગહડાઈ જાય તો લોહી લોહી નીકળી જાય એનું। तो गाइस अभी उस दोस्त की साइकिल लेके मैं आया हूँ। हमने बोला छोटू को साइकिल का एक राउंड दे, तो मैं बहुत समय बाद साइकिलिंग कर रहा हूँ, बहुत ही मज़ा आ रहा है। ये देखो रोडेड की साइकिल है। कौन सी है? जो सी कंपनी देखते हैं फिर, लेकिन यहाँ पे रोडेड लिखा हुआ है। साइकिलिंग चला, साइकिलिंग करने का भी अलग ही मज़ा है। तो हम लोग अभी जा रहे हैं, एक राउंड मारा, अभी उसको दे देंगे साइकिल फिर से। तो आ चुके हैं अपनी लोकेशन पे। थैंक यू ब्रो, मस्त है साइकिल तेरी। कौन सी कंपनी की है? ये भी बोला भी नहीं। तने भी नहीं खबर? अरे भाई हावड़े कंपनी की है। हावड़े नहीं है वो, ओसी हेवन क्या है वो लिखा है, इधर लिखा है। रोडेड। हाँ लेकिन वहाँ पे कंपनी अलग है। रोडी है। रोडी है? तू भी रोडी है?
ये देखो अभी निकुंज खेल रहा है और निकुंज अभी नाइस शॉट निकुंज। भाई मैं बहुत बोर हो चुका हूँ। भाई तू भाई भाई तेरा भाई बहुत गंदा भाई तू छोटा भी देखता था हाँ भाई उसमें तेरे को काले बचपन में काले आधार पर। नहीं भाई ऐसे गाइस मैं जा रहा हूँ आई एम आउट गाइस आई एम आउट मिलता है फिर कुछ नहीं बोलना अब गाइस आनंद वेली मार रहा है भाई तू तो एक्सपर्ट है गाइस आनंद एक्सपर्ट है साइकिल चलाने में ओ नाइस ब्रो भाई ये तो थोड़ी कम होती है वो ले भाई वो वाली साइकिल ले आते हैं क्या वो भाई भाई बर्न आउट मारो बर्न आउट भाई बर्न आउट रन आउट जो मारना है वो मार दे भाई नहीं अब तो भाई साइकिल में नहीं लग रहा। और ये देखो छोटू अपना बैडमिंटन खेल रहा है और ये ढोलकपुर का भाई ढोलकपुर में कौन है वो कालिया कालिया के साथ बोलू चुप रे भाई इतना सच भी नहीं बोलना था चल भाई हो गया तेरा भाई सक्सेस है तमन मारो भाई नहीं भाई मेरे को नहीं मारना चला ले भाई तू आनंद जी है भाई गाइस अभी देखो फाइनली हम लोग बहुत खुश है क्योंकि आरसीबी जीत गए है भाई हाँ अक्षर तो खुश है हाँ भाई मैं भी पर एलएसजी तो नहीं जीती भाई कुछ नहीं सिर्फ दिखावा कर हाँ दिखा दोगलापन। उसकी फेवरेट एलएसजी है का इसलिए। दोगलापन है गाइस साले सच बोलो यार एलएसजी तू कौन सी फेवरेट है तेरी तू विराट कोहली की सेल्फी देखने के लिए आया था यहाँ पे सो रहा था बाइक पे भाई हाँ, वो बोल रहा है वैसे, वो हाँ। पता नहीं किसका फैन है भाई पता नहीं कोई नहीं गाइस हम तो फैन है ना गंभीर का हम पहन तो है भाई ना इसको समझा दे वो ही छोड़ ना भाई हम तो फैन है ना भाई हम तो फैन है ना तो फिर तू दोगलापन कर रहा है भाई सबको मालूम है कैसा छोड़ अब कोई नहीं भाई मिलते हैं चल जय श्री राम चल भाई चल दोगले ओ अक्सर दल्ले जो एक जय बार श्री राम। सपोर्ट नहीं किया तो यार एलएसजी हो गई कोई बात नहीं एक बार सपोर्ट नहीं किया हाँ तो वही तू कभी सपोर्ट नहीं करता भाई हाँ ओके क्या उस दिन की तरह लाल हो जाएगा चल गाइस इसने ग्रीन टी शर्ट निकाल दिया आज देख रहे हो गाइस चल भाई मिलता है जय श्री राम ठीक है तो गाइस मैं अभी घर पे आ चुका हूँ गणपति बप्पा मोरया बजरंगबली की जय और अभी घर पे जा रहा हूँ ऊपर सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मिलता है कल एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय एवरीवन जय श्री राम जय हिंद अभी तक वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करना मत भूलना ठीक है पीस आउट।